वेलकम टू एनसीईआरटी डिकोड। लास्ट क्लास में हमने मेगास्पोरेंजियम पढ़ लिया था। मेगास्पोरेंजियम में एक बार दोबारा जल्दी से बता देता हूँ मेगास्पोरेंजियम क्या होता है। अगर हमारे पास एक कार्पेलरी होगी तो उसे बोलेंगे मोनोकार्पेलरी। अगर हमारे पास क्या होगा, दो कार्पेलरी होगी या दो से ज़्यादा होंगी तो उसे क्या बोलेंगे, मल्टी कार्पेलरी। ठीक है। और अगर वो जो मल्टी कार्पेलरी होगी वो फ्यूज़ भी हो सकती है और क्या हो सकती है, फ्री भी हो सकती है। जैसे देखो इसमें क्या हो रखी है, फ्यूज़ हो रखी है तो उसे क्या बोलेंगे, सिनकार्पस। अगर वो होगी फ्री तो उसे बोलते हैं एपोकार्पस। एग्जाम्पल याद रखना, पेपावर, माइकेलिया, ये सब एनसीईआरटी के एग्जाम्पल हैं। दूसरी बात हमने ये पढ़ी थी कि ओव्यूल क्या होता है, मेगास्पोरेंजियम क्या होता है या मेगास्पोरेंजिया। अगर हम एक बहुत की बात करेंगे तो मेगास्पोरेंजिया, अगर एक की बात करेंगे क्या होगा, मेगास्पोरेंजियम। तो उसे ही मेगास्पोरेंजिया को ही क्या बोलते हैं, ओव्यूल बोलते हैं। ये हमें पता था। ठीक है। और किसी किसी में हम देखते हैं एक ओव्यूल होता है और किसी किसी में क्या होता है, मल्टी ओव्यूल। ओव्यूल मतलब सीड, क्योंकि ओव्यूल ही बाद में जाके क्या बनाता है, सीड बनाता है। ठीक है। द नंबर ऑफ ओव्यूल इन वेरी करता है। किसी में एक होता है, वीट पैडी में क्या होगा, मैंगो में एक ही सीड तुम देखते हो, एक ही ओव्यूल है। बट किसी किसी में हमें बहुत सारे ओव्यूल मिलते हैं, जैसे पपाया, वाटरमेलन, ऑर्किड्स, इन सब में क्या होता है, बहुत सारे ओव्यूल होते हैं। तो ये बेसिक है। तो हमने स्ट्रक्चर देखा था, ओव्यूल का ये स्ट्रक्चर है। ओव्यूल किस में होता है, ओवरी के अंदर होता है और उसके अंदर क्या होती है, ये ओवरियन कैविटी है। ओव्यूल किससे अटैच्ड होता है, फनिकल से अटैच्ड होता है। और फनिकल और ओव्यूल किससे अटैच्ड होता है, दैट इज कॉल्ड हीलियम। हीलियम से अटैच्ड होता है। ठीक है। और एम्ब्रियो सैक कवर किससे करता है, ये एम्ब्रियो सैक है। एम्ब्रियो सैक कवर करता है इंट्यूगेमेंट्स। ये इंट्यूगेमेंट्स हैं जो प्रोटेक्शन का काम करते हैं। ऊपर माइक्रोपाइल रीजन है जहाँ पे ये हमारे इंट्रूमेंट्स हैं वो एब्सेंट होते हैं। तो ये पिछली क्लास में हो चुका था मेगास्पोरेंजियम। अब हम पढ़ेंगे मेगास्पोरोजेनेसिस, जिसमें क्या क्या बनता है। ये एम्ब्रियोसेक है ना, ये एम्ब्रियोसेक देखो, ये वाला, ये येलो कलर का, ये कैसे बना ये पढ़ेंगे अब हम। तो मेगास्पोरोजेनेसिस एक प्रोसेस होती है। इससे पहले हम डायग्राम से बेस पे देखते हैं। देखो, सिंगल मेगा स्पोर मदर सेल क्या होता है, सिंगल मेगा स्पोर मदर सेल डिफरेंशिएट करता है और डिफरेंशिएट के करके क्या बनाता है, मेगा स्पोर टर्ट्राड। देखो, सिंगल मेगा स्पोर मदर सेल डिफरेंशिएट इन द माइक्रोपाइल रीजन। माइक्रोपाइल रीजन पे क्या करता है, डिफरेंशिएट करता है ऑफ न्यू सेल्स। हमारा एक ओव्यूल है, ओव्यूल के अंदर हमें ये पता है, हमें इंट्यूगेमेंट्स होते हैं। इंट्यूगेमेंट्स के अंदर क्या होता है, न्यूसेलस भरा होता है। उसके बीच में होता है हमारा कोई भी एक सेल ना बिहेव करती है सिंगल मेगास्पोर मदर सेल। इंट्यूगेमेंट्स, इंट्यूगेमेंट्स के अंदर होता है न्यूसेलस। न्यूसेलस की कोई भी एक सेल कैसे बिहेव करती है, मेगास्पोर मदर सेल। और बाद में देखो ये रहा माइक्रोपाइल रीजन पे एक सेल कैसे बिहेव करेगी न्यूसेलस के अंदर, मेगास्पोर मदर सेल। देखो ये रहा। फिर उसमें होगी प्रोसेस मियोसिस। वो सेल अंडरगोस मियोसिस चला जाता है और बनाता क्या है, चार मेगास्पोर टर्ट्राड। चार टर्ट्राड बना लेता है। ठीक है। तो अगर हमसे पूछे मेगास्पोरोजेनेसिस क्या होता है, मेगास्पोरोजेनेसिस कुछ नहीं होता है, एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें न्यूसेलस की जो एक बहुत सारी सेल्स होती है, न्यूसेलस इंटीग्रामेंट्स के बीच में होता है। एक सेल बिहेव करती है हैज़ अ मेगास्पोर मदर सेल, वो अंडरगोज जाता है मियोसिस और क्या बनाता है, चार मेगास्पोर टर्ट्राड। देखो, एक सिंगल है, ये न्यूसेलस है। न्यूसेलस के अंदर क्या है, मेगास्पोर, और मेगास्पोर मदर सेल है। और मेगास्पोर मदर सेल मियोसिस जाती है, क्या बनाती है, चार मेगास्पोर टर्टार। दिख रहा है ना, एक दो तीन चार, इनसे ही बनता है एम्ब्रियोसैक। अब हम पढ़ेंगे इन चारों सेल का होता क्या है। देखो सेकेंड स्लाइड में, फीमेल गैमेटोफाइट बनाता है यही। तीन तो डीजनरेट हो आती है, ठीक है, जिसमें से चार में से तीन तो किसी काम की नहीं रहती, तीन डीजनरेट हो आती है। एक फंक्शनल मेगास्पोर, सिर्फ उन चारों में से एक फंक्शनल मेगास्पोर क्या बनाता है, गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट मतलब फीमेल एम्ब्रियोसैक। ठीक है। जो फंक्शनल मेगास्पोर क्या बनाता है, एम्ब्रियोसैक बनाता है, फीमेल गैमेटोफाइट बनाता है। अगर एक ही बना रहा है इसे बोलते हैं मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। कुछ प्लांट्स में ऐसा होता है कि दो फंक्शनल मेगास्पोर होते हैं और दो क्या हो जाते हैं, डीजनरेट, तो उन्हें बायोस्पोरिक बोलते हैं। किसी किसी में एक भी डीजनरेट नहीं होता, उसे क्या बोलते हैं, टेट्रास्पोरिक। बट हमारी एनसीईआरटी में सिर्फ मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट दे रखा है, तो हम यही देखेंगे कि कैसे बनता है। तुम्हें समझ आ गया कि न्यू सेल्स के अंदर एक कोई भी एक सेल बिहेव करेगी, मेगास्पोर मदर सेल, वो मेगास्पोर टर्ट्राड बनाएगा। मेगास्पोर टर्ट्राड बनने के बाद तीन तो उसमें से डीजनरेट हो जाएंगे, किसी काम के नहीं होगा, और एक फंक्शनल क्या होगा, हमारा काम का होता है। तो वो उसे बोलेंगे, उससे ही बनता है पूरा एम्ब्रियोसैक। ये दिख रहा है ना, ये पूरा एम्ब्रियोसैक किससे बन रहा है, एक फंक्शनल मेगास्पोर से, और उसे बोलते हैं मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। पूछ सकता है कि जो हमारा ये है एम्ब्रियोसैक वो कौन सी डेवलपमेंट से बना है, तो मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट से बना है। जो बेसिकली एनसीईआरटी में है।
देखो डायग्राम से सब समझ आ जाएगा। एक फंक्शनल मेगास्पोर देखो एक बचा, ये रहा फंक्शनल मेगास्पोर, वो जाता है माइटोसिस, इसमें डिवीजन होती है, माइटोसिस होगी, मियोसिस तो इधर हो गई, अब होगी माइटोसिस। माइटोसिस से क्या बनेगा, एक से दो बनेगा तो दो न्यूक्लिएट, फिर दो से क्या बनेगा, चार बनेंगे, इधर चार आएंगे, तीन नहीं है चार हैं, और चार से कितने बनेंगे, आठ। तो अगर हमसे पूछे कितनी बार माइटोसिस हुआ, एक दो तीन, तीन बार क्या हुआ माइटोसिस, और कितनी बन गई टोटल, आठ सेल बन गई। अब आठ ना वो तीनों ऐसी होती हैं फ्री न्यूक्लियर, देखो ये क्या है, सारी फ्री न्यूक्लियर, कोई सेल वॉल नहीं बनी, सिंपल क्या हुआ डिवीज़न होता रहा, और ये फ्री न्यूक्लियर रही, फ्री डिवीज़न रही, कोई ऐसा सेल वॉल नहीं बना, बस फ्री न्यूक्लियर है, इधर उधर ऐसे घूम रही हैं। अब वो क्या होंगी, ऑर्गेनाइज्ड होंगी। आठ में से तीन चली जाती हैं हमारी माइक्रोपाइल रीजन, देखो कि ये तीन, तीन चली जाती हैं इधर, और बीच में क्या रह जाती हैं, दो। ठीक है, फिर उसमें सेल वॉल बनने लगती हैं, तो तीन तो चली जाती है हमारी चलाजा एंड पे, चलाजा एंड क्या होता है, ये वाला एंड, ठीक है ऊपर की तरफ, और तीन, उन तीनों को क्या बोलते हैं, एंटीपोडल सेल। तीन चली गई एक एंड पर, तीन चली गई माइक्रोपाइल एंड पे, देखो इधर चली गई, दो होती हैं उनमें से सिनर्जिड, एक और दो, और एक क्या होता है एग, ठीक है, जो माइक्रोपाइल एंड पे है, और दो चली जाती है बीच में, जो क्या बनाती है, एक सेंट्रल सेल। ठीक है, समझ आया। मेगास्पोरोजेनेसिस में क्या होता है, इंटीग्यूमेंट्स के बीच में न्यूसेलस होता है, न्यूसेलस की एक सेल बिहेव करती है माइक्रो मेगास्पोर मदर सेल की तरह, वो जाती है अंडरगोज मियोसिस, मियोसिस जाएगी देखना, ठीक है, क्योंकि इसमें रिडक्शन डिवीजन हो रहा है, 2n से n जा रहा है, और क्या बनाता है, चार मेगास्पोर। अब चार मेगास्पोर में से तीन तो खराब हो जाते हैं हमारे, फंक्शनल नहीं होते, डीजेनरेट हो जाता है, एक मेगास्पोर काम का होता है, जो क्या बनाता है, ये पूरा एम्ब्रियो सैक। ठीक है, अब एक जो फंक्शनल मेगास्पोर है उसमें तीन बार क्या होती है, माइटोसिस होती है, मतलब कि कॉपी करता है अपनी सेल को, और तीन बार होने के बाद कितनी सेल, कितने न्यूक्लियाई बना लेगा, आठ न्यूक्लियाई बना लेगा, पर उसमें सेल डिवीज़न एक साथ नहीं होती, मतलब कि सेल वॉल नहीं बनती, वो बाद में बनती है। तो आठ सेल्स हो गई। अब आठ वो जो सेल्स हैं वो कैसे डिवाइड, आठ न्यूक्लियस हो गए, अब वो कैसे डिवाइड होंगे, ऑर्गेनाइज होते हैं, तीन चले आते हैं चलाजा एंड पे, डेट इज कॉल्ड एंटीपोडल, तीन चले आते हैं हमारे माइक्रोपाइल रीजन पे, जिसमें से दो क्या होते हैं, सिनर्जिड्स होते हैं, और एक होता है एग सेल, एग सेल पता है ना, फीमेल का जो एग होता है, और दो जो होते हैं वो सेंट्रल सेल बना लेते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, पोलर न्यूक्लियाई। ठीक है, अभी को थ्योरी का पढ़ लेते हैं। देखो, इन अ फ्लावरिंग प्लांट वन ऑफ मेगास्पोर इज फंक्शनल, खाली एक क्या रहता है, एक मेगास्पोर क्या रहता है, फंक्शनल, ये हमने अभी पढ़ा था। ठीक है, एक मिनट, ठीक है, इन अ फ्लावरिंग प्लांट एक मेगास्पोर, वन मेगास्पोर क्या रहता है, फंक्शनल रहता है, अदर क्या कर जाते हैं, डीजेनरेट, मैंने बताया था, सारे क्या हो जाते हैं, डीजेनरेट। ओनली फंक्शनल मेगास्पोर डेवलप इनटू फीमेल गैमेटोफाइट, एक ही क्या बनाता है, एम्ब्रियो सैक, फीमेल गैमेटोफाइट एक ही होता है, दैट इज कौन सी डेवलपमेंट होती है, मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट होती है। न्यूक्लियस ऑफ द फंक्शनल मेगास्पोर डिवाइड माइटोटिकली टू फॉर्म न्यूक्लियाई। अब देखो इसमें बता रखा है, तीन बार मैंने बताई थी, तीन बार माइटोसिस होती है, तो एक बार हुई माइटोटिकली डिवीजन हुई, क्या बनाए, दो न्यूक्लिएट बनाए, फिर दो से क्या बनेंगे, चार न्यूक्लिएट बनेंगे, फिर लेटर क्या बन गए, आठ स्टेज, आठ न्यूक्लिएट स्टेज बन गया। ठीक है, इट इज़ फ्री न्यूक्लियर, ये फ्री न्यूक्लियर होता है, न्यूक्लियर डिवीजन आर नॉट फॉलोड बाय सेल वॉल फॉर्मेशन, मतलब कि न्यूक्लियस तो डिवाइड हो रहा है बट सेल वॉल फॉर्म नहीं हो रहा। अब उसके बाद जब आठ न्यूक्लिएट स्टेज बन गई, फिर उसके बाद क्या होता है, सेल वॉल फॉर्मेशन स्टार्ट होता है, और क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द सेल्स, एट सेल्स इनटू द फीमेल गैमेटोफाइट या एम्ब्रियोसैक में, वो अपना पार्ट सेट होती हैं कि कैसे सेट होना है। सिक्स ऑफ द एट न्यूक्लियाई आर सराउंडेड बाय सेल वॉल एंड ऑर्गेनाइज इनटू सेल, आठ में से छः तो हमारी क्या कर जाती हैं, सेल वॉल से सराउंड कर जाती हैं और ऑर्गेनाइज हो जाती हैं सेल के अंदर। रिमेनिंग टू न्यूक्लियाई, जो दो बच जाते हैं ना, वो एक लार्ज सेंट्रल सेल बनाते हैं, देखो ये रहा, लार्ज सेंट्रल सेल बनाते हैं, डेट इज कॉल्ड पोलर न्यूक्लियाई। समझ में आया। आठ में से जो छः हैं वो सेल वॉल बना लिया, सेल वॉल बन गई, उनके चारों तरफ ऑर्गेनाइज्ड हो गई, तीन इधर चली गई और तीन इधर चली गई, और बीच की जो दो बस्ती हैं वो एक सेंट्रल सेल बनाती हैं, जिन्हें क्या बोलते हैं, पोलर न्यूक्लियाई। देयर इज अ कैरेक्टरिस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द सेल वॉल इन द एम्ब्रियोसैक, एक कैरेक्टरिस्टिक वो होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है। थ्री सेल ग्रुप एट अ माइक्रोपाइल रीजन, मैंने बताया था, तीन सेल माइक्रोपाइल रीजन पे हो जाती हैं, जिन्हें क्या बोलते हैं, एग अपरेटस, एग अपरेटस। एग अपरेटस क्यों बोलते हैं, माइक्रोपाइल रीजन पे तीन सेल इकट्ठे होते हैं, एक क्या होता है, एग, और दो क्या होते हैं, सिनर्जीड। देखो लिखा भी, अगर हमसे ये पूछ सकता है कि एग अपरेटस में क्या क्या होता है, दो सिनर्जीड होते हैं और एक क्या होता है, एग सेल होता है।
ठीक है। सिनर्जेट पे कुछ थिकनिंग्स मिलती हैं, देखो ये रही सिनर्जेट के पास ना, ये रही लिखा है ना फ्ली फॉर्म। इनका काम क्या होता है, जब पोलन ट्यूब आती है ना उसको गाइड करता है कि भाई तुझे कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है, क्योंकि फीमेल पार्ट है तो इसके पास पोलन ट्यूब ऐसे करके आएगी, तो ये क्या करता है, गाइड करता है कि भाई एग कहाँ है, ये बताता है। ठीक है। और अब हमारे पास क्या होता है, 3 चली जाती है हमारी चलाजा एंड पे, जिन्हें बोलते हैं एंटीबॉडल सेल। तो ये क्या हो गई, 8 न्यूक्लिएट, 8 न्यूक्लियस होते हैं और 7 क्या होते हैं, सेल्ड होते हैं। 7 सेल्ड कैसे हो गए, 3 ये 6 सेल्ड, और बीच का क्या है, ये पूरा एक सेंट्रल सेल बना लेता है। 2 पोलर न्यूक्लियाई होते हैं इसके अंदर, और क्या बना लेता है, सेंट्रल सेल। तो हमसे पूछ सकता है कि फीमेल गैमेटोफाइट बता दो क्या होता है, तो तुम बता सकते हो फीमेल गैमेटोफाइट विद स्ट्रक्चर की 3 सेल्स, तो एक फंक्शनल मेगास्पोर होता है, 3 बार माइटोसिस करके डिवाइड करता है और क्या बना लेता है, 8 सेल बनाता है। ठीक है। 8 सेल फ्री न्यूक्लियर होती हैं, फिर उसके बाद सेल वॉल बनती है। सेल वॉल बनने के बाद जिसमें से 6 तो चली जाती हैं चलाजा एंड पे, 3 और 3 चली जाती हैं हमारी माइक्रोपाइल एंड पे। चलाजा एंड वाली को क्या बोलते हैं, एंटीबॉडल सेल, देखो ये लिखा है एंटीबॉडल सेल। और माइक्रोपाइल एंड को क्या बोलते हैं, एग अपरेटस। एग अपरेटस में क्या होता है, 2 सिनर्जिड होता है और एक क्या होता है, एक्सेल होता है। एक्सेल जिस पे आके पोलन जो हमारा वो है मेल गैमेट वो फ्यूज़ होगा। ठीक है। और सिनर्जिड पे फिलीफॉर्म ऑपरेटस होता है, इसलिए बहुत ज़रूर आ सकता है कि फिलीफॉर्म ऑपरेटस का फंक्शन बता दो, तो क्या है, इंपॉर्टेंट रोल इन गाइडिंग पोलन ट्यूब। कि पोलन ट्यूब जब यहाँ से आएगा एंटर करेगा तो उसको गाइड करता है, भाई तुझे एग के पास जाना है, एग ये रहा, तो ये इसे बताता है। और एक सेल जो होती है ना, 2 सेल मिलकर सेंट्रल सेल बनाते हैं, डेट इज कॉल्ड पोलर न्यूक्लियाई। क्योंकि तुम्हें ये पता है जब मेल गैमेट आएगा तो एक किसके पास जाएगा, एक जाएगा हमारा एग के पास और एक जाता है पोलर न्यूक्लियाई के पास। एग के पास जाके जाइगोट बनाता है, पोलर न्यूक्लियाई के पास जाके क्या बनाता है, एंडोस्पर्म। वो हम दूसरी स्लाइड में पढ़ेंगे। तो डेट इज कॉल्ड मेगा स्पोरोजेनेसिस। तो ये भी याद रखना कि सिंगल मेगा स्पोर क्या बनाता है, मेगा स्पोर टर्टार बनाता है बाय द प्रोसेस ऑफ मियोसिस। फिर वही 3 तो उसके ख़राब हो जाते हैं मेगा स्पोर, एक से फंक्शनल क्या बनाता है, 8 न्यूक्लियस बना लेता है, 8 न्यूक्लिएट स्टेज ले आता है मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट से। और जो 8 न्यूक्लिएट है बाद में उसमें सेल वॉल बनती है, और सेल वॉल बनने के पास क्या होता है, ऑर्गेनाइज होता है। 3 चला आता है चिलाज एंड पे, 3 चला आता है माइक्रोपाइल एंड पे, 2 कहाँ चले जाते हैं, बीच में, जिसे एक सिंपल सेल बना जाता है, सेंट्रल सेल, बड़ी सी सेल। ठीक है। अब फिलीफॉर्म ऑपरेटस किस पे होता है, सिनर्जेट पे होता है। डेट उसे गाइड करता है कि भाई पोलन ट्यूब आ रही है तो किस तरफ जाएगी, तो उसे एग की तरफ भेजता है। डेट इज़ वर्क ऑफ फिलीफॉर्म ऑपरेटस, इसका काम होता है। ठीक है। बस इस स्लाइड में यही है, और तो नहीं है। ठीक है। अब बाद में नेक्स्ट क्लास में और बाकी करवाते हैं।